मॉर्निंग गाइस, वेलकम टू अनदर ब्लॉग। अभी सुबह से बारिश हो रहा है, पूरा के पूरा बारिश हो रहा है। ये बारिश बारिश तो गाइस लोग देख सकते हैं, ये पूरा के पूरा बारिश है। ये बारिश मतलब बारिश में मैंने अभी ब्लॉग कर रहा है। अभी 8 बज रहे हैं सुबह से। ये पूरा के पूरा बारिश हो रहा है। ये मतलब देख सकते हैं। तो गाइस कल से बारिश हो रही है 2 दिन से। अभी आज ज़्यादा हो रहा है बारिश। तो ये हम लोग देख सकते हैं, जो गांव में आज बारिश हो रहा है। जो पुणे में था ना, उस टाइम पे बारिश नहीं है, लेकिन अभी आया ना गांव में, तो इसलिए कितना बारिश। ये तो गाइस आप लोग देख सकते हो, जो बारिश में मौसम ऐसा रहता है हम लोग का गांव में। ये पूरा बारिश। तो गाइस हम लोग ये देख सकते हैं, ये कितना बारिश। बाहर भी निकलने को नहीं होता है। सुबह से कल रात से होता है बारिश। तुम अब तो बाहर निकलने को नहीं पाए मैंने, तो बारिश है ना। जो हम लोग का बारिश, अभी तो बारिश का टाइम नहीं है, लेकिन इतना बारिश क्यों हो रहा है मेरे को तो समझ में नहीं आता है। तो अभी तो ठंडा का मौसम आ गया, ठंडा का सीजन आ गया, फिर से क्यों बारिश हो रहा है। तो अभी 2 दिन हो रहा है बारिश। ये पूरा के पूरा बारिश। ये कितना बारिश हो रहा है, सुबह से हो रहा है। सुबह से मतलब काल से होता है बारिश। तो अभी तो है, देख लो, हम लोग देख सकते हैं हम लोग का गाँव में बारिश का मौसम। अभी पूरा के पूरा जा रही है। ये इतना बारिश। तो उधर जाता हूँ, ये पूरा के बारिश। और ये है ना, ये घास जेट फ्रूट का, जेट फ्रूट को बोलता है। ये तो आगे जाता हूँ। ये कितना बारिश को नीचे हो रहा है, ये पूरा जा रहे। तो मैंने बारिश में भी ब्लॉक किया। ये बारिश बारिश बारिश। बस यही है बारिश। अभी हैवी बारिश हो रहा है गांव में। निकल तो निकल भी नहीं सकते, इतना बारिश हो रहा है। ये
पानी। इतना बारिश। बारिश का आवाज़ सुन पा रहे हैं क्या? और ये बैम्बू। ये बारिश का टाइम पे अभी ये लोग टीवी देख रहे हैं। ये कोई काम नहीं है ना, इसलिए बारिश का टाइम पे से टीवी देख के रहता है। बस यही है, पूरा मुर्गी है ना, पूरा भीग गए हम बारिश में। और यही है पूरा यही पूरा भीग गया मुर्गी। और इसका ड्राम है, पानी का ड्राम, जो नीचे जाने का रोड है ये। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं ये कितना बारिश सुबह से हो रहा है बारिश। तो मैंने अभी तो बाहर नहीं निकाला, लेकिन क्योंकि ज़्यादा बारिश है ना, यही तो आगे जाता हूँ। यही है बारिश का, बाकी पूरा बारिश बारिश बारिश। मामी भी मार्केट में गया, कब आएंगे क्या मालूम। तो गाइस आज का दिन का पूरा हाल ख़राब है, क्योंकि बारिश में पूरा काम भी है, घर पे काम भी नहीं करने को नहीं पाया, लेकिन बारिश में निकलने को नहीं आता है। तो गाइस वो देख सकते हैं कितना बारिश है, पूरा भीग के पूरा हाल। तो गाइस अभी मिलता हूँ नेक्स्ट ब्लॉग पे। बाय, सी यू।